इस छोटे बच्चों के स्कूल में खाना बनाने का काम करने वाला ये बेवकूफ बावर्ची अपने पैरों की मदद से खाना बनाता है, जिसके वजह से एक बच्चे के खाने में नाखून दिखाई देता है। और फिर ये बावर्ची उसके पास जाकर बोलता है कि तुम झूठ बोल रहे हो क्योंकि मैं खाना बहुत सफाई से बनाता हूँ। इसके बाद ये बच्चा अपने घर पर आते ही अचानक उल्टी करने लगता है, जिससे इसकी माँ के पूछने पर ये बताता है कि मेरे स्कूल में खाना सही से नहीं बन रहा है। और फिर ये औरत इसका पता लगाने के लिए स्कूल में आ जाती है। इसमें ये इस बावर्ची को कुछ पैसे देकर खाना बनाने के पीछे की सच्चाई पूछती है, जिसे ये बावर्ची खाने को अपने पैरों से कुचल कर दिखा रहा होता है। और तभी ये इसकी वीडियो बनाने लगती है, लेकिन ये मना कर देता है। ये बावर्ची इतना कंजूस होता है कि पैसे बचाने के चक्कर में खाना बनाने के लिए खराब तेल और सब्जियों का इस्तेमाल करता है, जिसके कारण स्कूल के आधे बच्चों को डायरिया हो चुका था। और फिर ये औरत इसकी असलियत बताने के लिए एक टीचर को बुलाती है, लेकिन वो भी इसके साथ मिला हुआ था। इसके बाद आखिर में ये औरत इस स्कूल के प्रिंसिपल को बुलाती है, जो आते ही इन्हें स्कूल से बाहर निकालने की धमकी देने लगता है। लेकिन तभी ये आदमी बोलता है कि ये सब झूठ है, क्योंकि खाने को बहुत सफाई से बनाया जाता है, जिसके लिए ये जब खाने को खाकर दिखाता है तो इसके पेट में दर्द होने लगता है और यहीं पर इनकी चोरी पकड़ी जाती है। दोस्तों, जा कहां रहे हो? सब्सक्राइब करके जाना।